हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू आवर चैनल ट्रू कार। सर आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं फ्रॉन्क्स की ऑफ रोडिंग। तो ये वाली वीडियो हमें जो है वो इंटरनेट पे मिली थी एंड आप ये वाली देख सकते हैं वीडियो और आप देख सकते हैं किस तरह से फ्रॉन्क्स जो है एक क्रॉस ओवर होते हुए इतनी अच्छी ऑफ रोडिंग कर रही है। और 1 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन है जो कि अराउंड 12-13 सेकंड में विद ऑटोमेटिक 0 to 100 की स्पीड पकड़ लेगा। तो आप देखिए वाली वीडियो। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना। चलिए शुरू करते हैं ये वाली वीडियो और आप देखिए। तो गाइस ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और जो है मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ सब्सक्राइब।